शिट। अगर आप भी अपने डॉग को डाउन कमांड सिखाना चाहते हैं तो ये वीडियो उन लोगों के लिए। देखो, डाउन कमांड सिखाने के लिए आपको कुछ नहीं करना है। सबसे पहले आपके डॉग को सिट आना चाहिए। अगर आपके डॉग को सिट आता है तो कुछ नहीं करना, आपको ट्रीट लेना है। ट्रीट या बिस्कुट जो भी आपके पास अवेलेबल हो, आपको उसकी नोज़ के पास लेकर जाना है और नोज़ के पास ले जाकर आपको नीचे नीचे करना है। नीचे, डाउन डाउन, नो, डाउन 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 डाउन। गुड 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 गर्ल। आपको इस तरीके से ट्रीट कर देना है। कमेंट करके जरूर बताएं कि इन दोनों डॉग्स में से आपका फेवरेट डॉग कौन सा है, एंड वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर देना।